So hey everyone, how are you all? I hope you all are doing great. My name is Krishna and I'm a CA in the student. So in this video we are gonna do unboxing of phone. No, we are gonna do unboxing of CA Interstudy material for May 2024. Yes. So as you all can see कि मैंने unboxing already कर दिया क्योंकि मुझे टैक्स एंड कॉस्ट की बुक्स रिक्वायर थी रीडिंग के लिए. एंड यस मुझे कॉस्ट एंड टैक्स ये दो पेपर ही देने हैं May 2024 में. एंड मज़े की बात यह है कि टैक्स है ग्रुप 1 में एंड कॉस्ट है ग्रुप 2 में. बट आई कांट ऑर्डर एनी ऑफ द बुक्स सेपरेटली, सो आई हैव टू ऑर्डर बुक्स ऑफ बोथ द ग्रुप्स. ये बुक्स मुझे रिसीव हो चुकी थी फरवरी में, बट ये वीडियो में बना रही हूँ 2 अप्रैल बिकॉज एट दैट टाइम आई वॉज इन टू व्लॉगिंग ओनली. बट की फर्क पड़ता है ना, सही से अच्छा कुछ तो सही. ऑन दिस लाइट एंड और लेट्स गेट स्टार्ट द वीडियो. So first of all, let's take out the advanced accounting book. अरे यार निकलता नहीं, निकल जा. Yes. So I have received 3 books for advanced accounting, as you all can see. First one, second and third. And fun fact is that ये बुक्स मेरे कुछ काम की नहीं है, पर कोई ना, एग्ज़ाम के बाद जब इंटरव्यू के लिए मैं प्रिपरेशन करूँगी तो ये बुक्स मुझे काम आ जाएंगी. सी ए स्टूडेंट. यस. नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू लॉ. सो लॉ के लिए 3 बुक्स मुझे रिसीव हुई है. सो द फर्स्ट वन एंड सेकंड वन इज़ फॉर कंपनीज लॉ एंड थर्ड वन इज़ फॉर अदर लॉस. ये भी मेरे कुछ काम की नहीं है क्योंकि मुझे इसमें एग्जाम्पशन है. सो अब बारी है हमारे सबके फेवरेट और लाडले टैक्स की. सो फॉर टैक्स आई हैव रिसीव्ड इन टोटल 4 बुक्स. 2 है इनकम टैक्स की एंड 2 है GST की. यस, ये मेरे काम लगने वाले है क्योंकि इसमें 500 नापी बाकी है. मूविंग फॉरवर्ड टू कॉस्ट. यस, धोखेबाज नंबर 1, क्योंकि इसमें मैंने एक्सपेक्ट किए थे 60 प्लस और मिले कितने 40. बाबा जी का ठुल्लू. 2 बुक्स रिसीव हुई है. इसका भी पेपर देना पड़ेगा. सो अब अनबॉक्सिंग, प्रॉपर अनबॉक्सिंग करते हैं. ऑडिट 2 बुक्स है, मॉड्यूल 1 एंड 2. मेरी स्क्रीन भी ना बोल रही कि बस कर लो, अब तो बस कर लो. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, यस, FM एंड SM. मेरा फेवरेट SM, नॉट द FM1. सो FM के लिए 2, मॉड्यूल 1 एंड 2. SM के लिए 1. इतनी नाइंसाफी. तो नाउ लेट्स काउंट कि इन टोटल कितनी बुक्स है. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 एंड 17. कुल 17 बुक्स रिसीव हुई है. और उसमें से मुझे कितना पढ़ना है 1 2 3 4 5 एंड 6 तो मुझे भी पढ़नी है. सो इन सब के साथ हमारा वीडियो समाप्त होता है यहीं पर. थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग टिल लास्ट. थैंक यू वंस अगेन.